ये है दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव एलिफेंट और इसके पेट से निकलती है दुनिया की टॉप क्लास कॉफी और इसकी प्राइस आपको हिला के रख देगी। 2021 में माहिरीन ने एक अफ्रीकी जंगली हाथी की कीमत लगाई तकरीबन $18 लाख। क्यों? क्योंकि ये हाथी सयाहत बढ़ाता है, जंगल को जिंदा रखता है और माहौल के लिए लाखों का फायदा देता है। लेकिन रुके, असल झटका अभी बाकी है। दुनिया की सबसे महंगी कॉफी ब्लैक आइवरी कॉफी ये आम कॉफी नहीं, ये हाथी के पेट में पकाई जाती है। जी हाँ, हाथी खाता है, हजम करता है और फिर इसके दाने निकालकर कॉफी बनती है। कीमत $3000 फी किलो। तो अब सवाल ये है, आप लाखों का हाथी रखना चाहेंगे या हाथी वाली कॉफी पीना? कमेंट करें और मजीद अजीब लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब मारें।